हेलो गाइस, आज हम लोग एक व्लॉग बनाएंगे। अब देखो, मुझे कोलकाता मार्केट पे जाना है, घर पे बैठ के मैं शूट नहीं कर पाऊंगा, तो सोचा वीडियोस तो बनाना है, एक व्लॉग ही बना देता। और मैंने देखा है आप लोगों को व्लॉग देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है, ऐसा कोलकाता मार्केट के अंदर जाके पीसी वीसी बिल्ड करना मैंने देखा है आप लोगों को अच्छा लगता है। तो मैंने सोचा क्यों ना एक व्लॉग बना लिया जाए, अब चांसेस है तो क्यों ना बनाए। और देखो, मेरा जो दोस्त है ना, उसका जो बिल्ड होगा वो 45 to 47,000 के अंदर होगा और विथ यूपीएस। ठीक है, आई होप आपको भी यहाँ पे आइडिया आ जाएगा। अगर आपका बजट इतना है, आपको कितना प्राइस मिल सकता है, मैं सब कुछ दिखाने का कोशिश करूंगा जितना हो सके मेरे से। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगेगा। बाकी अब वीडियो को आगे देखते रहो। हाँ तो गाइस, मास्क लेना भूल गया था। मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है। डेफिनेटली अभी कोरोना बहुत ज़्यादा फैल रहा है, तो मास्क पहन के निकलो। विदाउट मास्क नहीं भाई नहीं। सेफ्टी इज़ द फर्स्ट प्रायोरिटी। चलो। I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop off fast at the surface. सो गाइस, हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे। देखो, ये चांदनी मार्केट है। पूरा यहाँ पे सब कुछ मिलता है। ठीक है, कंप्यूटर को लेके आपको इलेक्ट्रॉनिक्स का जितना भी पार्ट्स है सब इधर आपको मिल जाएगा। कोलकाता चांदनी मार्केट नाम होता है इसका। और यहाँ पे पूरा पीसी का सारे चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा।
ओके गाइस, तो हम लोग आ चुके हैं कोलकाता पे, लेकिन मेरा दोस्त जो है वो अभी भी मतलब रास्ते पे है, तो उसको इतना पता नहीं, तो मैं जा रहा हूँ उसको रिसीव करने और उसके बाद हम लोग क्लैरियन पे जाएंगे, फिर आपको सब कुछ दिखाते हैं, ठीक है। चलो अभी उसको लेने जाते हैं, चलो। सो फाइनली हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे क्लैरियन पे, देख लो, ठीक। चलो अभी घुसते हैं अंदर। और हम लोग जाएंगे सीधा ऊपर। দেখি তোমার মুখটা দেখা একটু। আরে না না না, আরে শুন, ও হিরো হিরো। हेलो गाइस, तो देखो मैं क्लैरियन पे आया था और हमारा ये सब्सक्राइबर एक मिल गया, तो हम लोग अभी सब्सक्राइबर से पूछेंगे कि इनके एक्सपीरियंस कैसा रहा क्लैरियन कंप्यूटर के अंदर, और इसका बिल्ड जो बनाया क्या क्या कंपोनेंट इस्तेमाल किया। तो आपका जो बिल्ड है उसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट आपने इस्तेमाल किया? मैंने यूज़ किया था i3 का 10 जनरेशन का है, 10105 का है। और मदरबोर्ड जो मैंने लिया वो है MSI का MA Pro Max वो। और रैम मैंने लिया 3200 मेगाहर्ट्ज़ का। अच्छा, तो और टोटल ऑल ओवर जो कॉस्ट आपको मिला यहाँ पे क्लैरियन पे, वो कैसा आपको मतलब ठीक ठाक है या ओवर प्राइस मिला? नहीं नहीं भाई, बहुत ही मतलब बेस्ट वैल्यू फॉर मनी। और इनसे मिलके बहुत बहुत अच्छा लगा। मेरे को भी बहुत बहुत मतलब एक्सपेक्ट नहीं था कि इसके साथ बहुत हो दिन जाएगा। से मेरे को एक ख्वाहिश था कि तिमिर दा से मैं मिलूं। मतलब ये इतना अच्छा वीडियो बनाते हैं, मैं क्या बताऊँ यार, बहुत बहुत ख्वाहिश था। और आज ये क्लैरियन शॉप पे आके मेरा तो पीसी बिल्ड हो गया, ये एक ख्वाहिश था। और तिमिर दा से मिलने का ख्वाहिश था, मतलब एक जगह पर दोनों काम हो गए भाई। बहुत बहुत अच्छा है। मतलब बहुत खुश हूँ मैं आज बहुत भाई। ठीक है, तो मिलेंगे आगे ब्लॉग के अंदर, और अभी के लिए थोड़ा बंद कर लो। तो कैसे यहाँ पे कोटेशन बन चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। 5600G के साथ हम लोग को बिल्ड किया है, ठीक है। B450 का मदरबोर्ड और बाकी जो सभी बेसिक से कंपोनेंट होता है, UPS ऐड हुआ है, ठीक है। और सब मिला के टोटल यहाँ पे 46,900 का कॉस्ट होता है। और प्राइसिंग आप बाकी देख लो कोटेशन का, फोकस हो जाओ। हाँ, तो ये रहा प्राइसिंग। तो गैस हम लोग अभी जो सब्सक्राइबर आए थे उन लोग को वहाँ पे बिल्ड करने के लिए रह गया, तो अभी हम लोग थोड़ा बाहर आए खाना वाना खाने के लिए। अब खाना वाना खा के फिर से दोबारा से वहाँ पे जाएंगे और जो बिल्ड हो रहा है उसको देखेंगे, उसके बाद घर जाएंगे, ठीक है। तो अभी फटाफट से खाना खा लेते हैं। गाइस अभी हम लोग का काम यहाँ पे पूरा नहीं हुआ कंप्लीट, तो अभी हम लोग घर पे जा रहे हैं। और उसके बाद आपको मतलब जो पीसी था वो अभी पूरा कंप्लीट बिल्ड नहीं हुआ, तो देर हो रहा था मेरे को घर पे जाना है। घर पे जाके मैं बाकी के जो पीसी था उसका मैं पूरा वीडियो डाल दूंगा, वीडियो के एंड पे आपको दिख जाएगा। अभी लेट हो रहा है तो मेरे को घर पे जाना है, क्योंकि टाइम अभी 5 बज चुका है। तो अभी घर पे जाके बाकी का वीडियो यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं, चलो बाय। सो गाइस फाइनली हम लोग आ चुके हैं घर पे। अभी मतलब बहुत भाई जर्नी हुआ। देखो टाइम दिखा देते हैं आपको, एक सेकंड। देखो अभी टाइम 7:30 बज चुका है। एक सेकंड इसको, 7:30 बज चुका है। देखो ये उल्टा दिखा रहा है, वैसे ये 7:30 है। 7:30 बज चुका है। मतलब पीसी बिल्ड वहाँ पे जो हुआ ना, बहुत लेट हो गया।
और वहाँ से निकलते निकलते अभी घर आते आते 7:30 बज चुका है अभी, इसलिए वहाँ का जो फुटेज है ना मैं ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं कर पाया। लेकिन मेरा जो दोस्त था उसका जो पीसी बिल्ड का जो क्लिप है ना वो मैंने उसको बोल दिया कि भाई तूने मेरे को सेंड कर देना ऑनलाइन पे, तो मैं वीडियो के बाद में उसको ऐड कर दूंगा कि उसका पीसी बिल्ड कैसा रहा। बाकी उसका पीसी बिल्ड का जो स्पेसिफिकेशन है मैं आपको वहाँ पे ही प्रोवाइड कर दूंगा। अब वहाँ पे मुझे एक सब्सक्राइबर भी मिल गया था जैसे कि आपको यहाँ पे पता है। तो फाइनली आज का ये व्लॉग मुझे यहीं पे ही एंड करना पड़ेगा क्योंकि देखो बहुत ज़्यादा थक गया हूँ। आज एडिटिंग नहीं हो पाएगा और ये व्लॉग कल अपलोड भी नहीं हो पाएगा क्योंकि 17 तारीख आज है और आई होप वीडियो 18-19 तारीख को आपको ये व्लॉग देखने को मिलेगा। एंड बाकी आप बताओ ये व्लॉग आपको कैसा लगा। ऐसे ही कैजुअल एकदम पूरा मैंने शूट किया आज का ये व्लॉग। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगेगा। बाकी मैंने पूरा कोशिश किया आपको वीडियो के अंदर जितने सब चीज़ें दिखा पाऊँ उसको दिखाने का। बाकी बताओ आप कैसा लगा आपको और कमेंट करना मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में। सबका रिप्लाई देखता हूँ और जिनको रिप्लाई नहीं दे पाता ना उनका भी रिप्लाई देखता हूँ, ठीक है। मतलब कमेंट सबका देखता हूँ लेकिन रिप्लाई सबका शायद से नहीं दे पाता, तो इसके लिए थोड़ा माफ़ कर देना। लेकिन जितना हो सके मैं सबका रिप्लाई करता हूँ। तो बाकी आप कमेंट करो, देखो आपका रिप्लाई आता है क्या नहीं, ठीक है। तो चलो, और एक बात है कि अगर आपको भी पीसी बिल्ड करना है मेरे से तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन, पिन कमेंट्स और चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पे जाकर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलो आज के इस व्लॉग को यहाँ पे एंड करते हैं और मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ। कीप स्माइलिंग एंड ऑलवेज बी हैप्पी।